तो ये वीडियो आप देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। तो ये वीडियो आप देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके